दोस्तों आज मेरे पास एक J2 Pro का बोर्ड है और इस पे दोस्तों है डिस्प्ले की प्रॉब्लम। मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ कि ये है इसका पुराना डिस्प्ले। ये है इसका जो डिस्प्ले है, इसका डिस्प्ले जो है इसमें देखिए जो है इसका कनेक्टर देखिए दोस्तों टूट गया है। इस वजह से जो है ये जो है डिस्प्ले इसमें आ नहीं रहा है। तो इस प्रॉब्लम को हम करेंगे सॉल्व। देखिए दोस्तों डिस्प्ले में कुछ भी नहीं आ रहा चालू जब मैं कर रहा हूँ। देख लीजिए कोई भी हरकत नहीं हो रहा, ठीक है, कुछ भी नहीं आ रहा। और दूसरा डिस्प्ले मेरे पास है ये वाला, ठीक है, दूसरे फ़ोन से निकाला हुआ। इसको जब हम लगा रहे हैं ठीक है, तो ये देखिए दोस्तों कि ये डिस्प्ले मेरा आ जा रहा है, ठीक है। तो उस डिस्प्ले को हम कैसे ठीक करेंगे ये चीज़ मैं आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा और बिल्कुल इजी ट्रिक मैं आप लोगों को बताऊंगा, बिल्कुल आसान तरीका मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका कनेक्टर टूटा हुआ है, इस वजह से हो सकता है कि इसका डिस्प्ले नहीं आ रहा है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों कि इसका जो है कनेक्टर को चेंज करेंगे। तो कनेक्टर को चेंज करने का बिल्कुल आसान तरीका मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोग को पेस्ट के बारे में बता देता हूँ कि ये देखिए ब्रांटो का पेस्ट ये मैंने मार्केट से लाया है और ये पेस्ट काफ़ी अच्छा होता है, इसलिए मैं ये जो है इस पेस्ट को थोड़ा सा इस पर लगा लेता हूँ, ठीक है। तो ये पेस्ट मैंने लगा लिया है और लगाने के बाद जो है ये देखिए ये जो है मेरे पास 20 वाट का जो है मैं ये आयरन रखा हूँ, इसको आपको इसके नीचे लगाना है। इसको मैं इस तरह से लगा लेता हूँ और ये वाला जो आयरन को है मैं इस तरह से देखिए दोस्तों कितने आसान तरीके से ये निकल गया है, ठीक है, कितने आसान तरीके से देखिए ये निकला है। और ये देख लीजिए मेरा कोई भी प्रिंट नहीं मिसिंग हुआ है। तो अभी जो है मैं क्या करूँगा, मेरे पास और एक जो है टूटा हुआ डिस्प्ले है, देखिए जो है मेरे पास एक टूटा हुआ डिस्प्ले है। अभी जो है मैं इसका निकालूंगा, ठीक है। अभी मैं इसका कनेक्टर को निकालता हूँ, ठीक है। तो इसको भी निकालने के लिए क्या करना होगा, मुझे जो है थोड़ा सा पेस्ट लगा लेता हूँ ताकि आराम से कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, अभी आयरन को जो है मैं इस तरह से रखता हूँ इस पे। देख लीजिए दोस्तों कितने आसान तरीके से ये भी निकल गया, ठीक है। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ।
कोई भी डैमेज इस कनेक्टर में नहीं हुआ है। लगाने के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना होगा, इसको बिठाना होगा अच्छी तरह से, ध्यान से समझ के। ठीक है दोस्तों, देखिए मैं इसको बिठा लिया है, और बिठाने के बाद कुछ भी नहीं करना है आपको, सिर्फ और सिर्फ इसको हल्का सा एक बार हीट करना है ताकि थोड़ा सा ये मेल्ट होकर पकड़ ले। अभी हम एक बार देखेंगे कि अच्छी तरह से सेट हुआ है कि नहीं हुआ। तो दोस्तों ये अच्छी तरह से एक बार सेट हो गया है, लेकिन अभी अच्छी तरह से हो सकता है कि पॉइंट इसका ना सोल्ड हुआ हो। तो हम क्या करेंगे कि एक बार अच्छी तरह से फिर से जो हम इसमें पेस्ट लगाएंगे। पेस्ट लगाने का मतलब ये है दोस्तों कि इसका जो शोल्डर है वो अच्छी तरह से एक दूसरे पे शॉर्ट ना हो और आराम से जो है ये सोल्ड हो जाए। और इससे पेस्ट लगाने से दो काम होता है, हमें समझ में भी आता है कि हाँ भाई ये हीट हो रहा है, और हीट होने के बाद जो है देखिए किस तरह से हीट हो रहा है, और हीट होने के बाद तो समझ में आ जाता है कि हाँ भाई ये सारा जो है पॉइंट इसका जो है लग रहा है। ये देखिए दोस्तों, अभी ये प्रॉपर तरीके से जो है सारा कुछ इसका लग जाएगा, सारा सोल्ड हो जाएगा। ठीक है, तो ये देखिए काम बन गया है। थोड़ा सा हम इसको ठंडा होने देंगे। सारा पॉइंट मेरा सोल्ड हो गया है, ले आती है। तो अभी हम दोस्तों इसको जो है लगा के देखते हैं कि मेरा डिस्प्ले आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, काम बना या नहीं बना। देख लीजिए दोस्तों, ये देख लीजिए दोस्तों कि मेरा कनेक्टर प्रॉपर तरीके से जो है लग गया है दोस्तों। तो ये तरीका था दोस्तों। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।